अब हम डिस्कस करेंगे ब्रक्सिज्म से क्या क्या अफेक्ट होता है, यानी कि इसके क्या क्या नुकसान हैं। हम इंट्राऑरली भी बात करेंगे और एक्स्ट्राऑरली भी बात करेंगे। सबसे पहले तो ये कि जब आप दांतों को आपस में रगड़ते हैं तो आपके जितने भी फेशियल मसल्स हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रेस्ड होते हैं और बहुत ज्यादा पेन कॉज करते हैं। इसके अलावा आपका ये जॉइंट है दैट इज कॉल्ड टीएमजे जॉइंट। टीएमजे जॉइंट जो है वो स्ट्रेस्ड रहता है। जब आप मुंह खोलते हैं बंद करते हैं तो आपको बहुत ज्यादा पेन होती है और समटाइम्स जो है आपके जॉ लॉक हो जाता है, यानी कि आप जब मुंह खोलते हैं तो वो खुला ही रह जाता है। आपकी जो जॉइंट है वो वापस अपनी जगह पे नहीं जा पाता, जिसको हम कहते हैं कि आपके जॉ की लॉकिंग हो गई है। ये हम बात करते हैं एक्स्ट्राऑरली। इंट्राऑरली क्या क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं कि जब दांतों को आपस में रगड़ते हैं तो आपके जो चीक्स हैं वो आपस में वो दांतों के बीच में आते हैं, जिससे आपको पेन होती है। वो वहां पे जख्म कर सकते हैं, या आपकी जो जुबान है वो दांतों के बीच में आ सकती है, दैट इज इंडेंटेशन ऑफ टंग। इसके अलावा आपके दांतों पे क्या मसला हो सकते हैं कि जब आप दांतों को आपस में रगड़ते हैं तो वो जो ऊपर वाली उनकी सर्फेसेस हैं वो वियर ऑफ हो जाती हैं, तो आपके दांत सेंसिटिव हो जाते हैं। इनके जो एनेमल दैट इज द प्रोटेक्टिव लेयर ऑफ योर टीथ वो ऊपर से उतर जाती है। डेंटिन दैट इज अ सेंसिटिव पार्ट ऑफ योर टूथ वो एक्सपोज हो जाता है और वो सेंसिटिविटी कॉज करता है। अब हम ब्रक्सिज्म की ट्रीटमेंट की तरफ आते हैं कि क्या ऐसा हम कर सकते हैं कि ब्रक्सिज्म पेशेंट अवॉइड करे, ना करे, या अगर वो कर रहा है तो उसको हम खत्म किस तरह से कर सकते हैं। सबसे पहले तो एक चीज है दैट इज माउथ गार्ड। माउथ गार्ड में क्या होता है कि आप पेशेंट को एक प्लेट देते हो जो कि रात के टाइम वो पहन लेता है, और जब वो दांतों को आपस में रगड़ता है अनकॉन्शियसली तो दांत आपस में नहीं रगड़े जाते, जिसकी वजह से आपके दांतों को कोई नुकसान नहीं होता। आपको फेशियल पेन, आपके मसल में पेन, ये सब चीजें आपको नहीं होती। माउथ गार्ड देने के बाद अगर पेशेंट फिर भी नहीं अवॉइड करा तो आपने काउंसलिंग करनी है पेशेंट की। उसको बताना है कि उसके क्या क्या नुकसान हो सकते हैं ताकि पेशेंट जो है वो ब्रक्सिज्म ना करे। उससे नेक्स्ट चीज है कि अगर पेशेंट उससे एक नेक्स्ट स्टेज पे आ चुका, फॉर एग्जांपल वो बहुत ज्यादा ब्रक्सिज्म कर रहा है और काउंसलिंग से ठीक नहीं हो रहा, तो फिर आप कराएंगे उसकी एक्सरसाइज। आप उसकी जॉ की, उसके मसल्स की, जो जॉ के मसल्स हैं उनकी आप एक्सरसाइज कराएंगे। और सबसे वर्सन कंडीशन में फिर आप मेडिकेशंस की तरफ आते हैं, जिसमें आप पेशेंट को एंटी डिप्रेसेंट्स देते हैं, यानी कि अगर वो स्ट्रेस में है बहुत ज्यादा तो आप एंटी डिप्रेसेंट्स देते हैं, मसल रिलैक्सेंट्स देते हैं ताकि उसके मसल रिलैक्स रहें। वो जो पेन, आप कुछ पेन किलर्स देते हैं ताकि उसकी जो टीएमजे की पेन है या फेशियल पेन है वो खत्म हो सके।